अस्सलामुअलैकुम। मैं वर्टेक्स इवेंट्स की जानिब से आप सबका खैर मकदम करता हूँ। दोस्तों, आज बहुत ही तारीखी दिन है। हम लोग अलीगढ़ की सेंटेनरी के साथ साथ एक बहुत ही बड़ा ऑनलाइन कॉन्टेस्ट जो 1 महीने से चल रहा था उसका फाइनल राउंड करने जा रहे हैं। मैं सबसे पहले खैर मकदम करता हूँ हमारे वाइस चांसलर साहब जनाब तारिक मंसूर साहब, प्रोफेसर तारिक मंसूर साहब, साबिक वाइस चांसलर जनरल शाह साहब, जनाब फैजान मुस्तफ़ा साहब, प्रोफेसर सुफियान बेग साहब, जनाब अली रिजवी साहब और आज के हमारे कॉन्टेस्टेंट आफिया रिजवी, याकूब मुर्तजा, आसिफ सऊद, अम्मार खान। शाह साहब का कनेक्शन कट गया है तो बीच में ज्वाइन कर लेंगे। सबसे पहले मैं दरख्वास्त करूंगा अपने वाइस चांसलर साहब प्रोफेसर तारिक मंसूर साहब से कि आज के इस प्रोग्राम का आगाज अपने कलाम से करें। सर प्लीज। फॉर्मर वाइस चांसलर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी लेफ्टिनेंट जनरल जमीरुद्दीन शाह साहब, वाइस चांसलर नेल्सन यूनिवर्सिटी प्रोफेसर फैजान मुस्तफ़ा, प्रिंसिपल इंजीनियरिंग कॉलेज एंड चेयरमैन ऑफ द एलुमनाई अफेयर्स कमेटी प्रोफेसर सूफियान बेग, सीईओ ईएफएस ग्रुप मिस्टर तारिक चौहान, रिजॉल्व कॉरपोरेशन प्रेजिडेंट मिस्टर सैयद अली रिजवी साहब, सीईओ वर्टेक्स इवेंट्स मिस्टर पुष्किन आगा, कंटेस्टेंट्स मिस्टर आसिफ सऊद, आफिया रिजवी, याकूब मुर्तजा, सुबूही वसीम, अम्मार खान। लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। I will restrict myself to 5 minutes as has been advised by the organizers because we have to listen to the contestants. So I have been told to speak only for 5 minutes and I will restrict myself to that time only. At the very outset, I wish to congratulate the organizers of the online contest of Sir Sayyid Memorial Lecture as part of the AMU centenary celebrations, marking the 100th wonderful year after the foundation of the Aligarh Muslim University on December 1st, 1920. Mr. Pushkin Aga and his colleagues at Vertex Events need to be congratulated for organizing this event. Mr. Pushkin Aga has been organizing several events in the past, which have been very well attended and also have seen the participation of eminent personalities. And these events have played a role in enhancing the image of the university. I take this opportunity to congratulate all the participants of this debate competition and wish them good luck. We also have a very distinguished panel of judges for this competition, and my best wishes and regards to each one of them. The Aligarh Muslim University has been holding different events and programs to commemorate the centenary year of its glorious existence and celebrations. They have now been extended beyond 2020 to continue in 2020-21 also because of the COVID-19 pandemic. On this occasion, we recall with pride and pay fragrant tributes to the invaluable services rendered by the greatest benefactor of the community and one of the architects of modern India, Sir Syed Ahmad Khan, the father of Muslim intellectual renaissance. I have said earlier also, and I quote, Sir Hamilton Gibbs, a French Orientalist, characterized MU College as the first modernist organization in Islam, first modernist organization in Islam. Maulana Abul Kalam Azad, while delivering the annual convocation address in 1949, said, Sir Sayyid has not established a college, but also an intellectual and cultural center.
in an age where social media clouds judgments, where false news is the order of the day, where knowledge needs to be freed from trapping of power, Sir Sayyid's emphasis on free inquiry acquires new relevance. His views on large-hearted tolerance was not an empty slogan. His own life typified this spirit. Today, when discord and misunderstanding threaten the fabric of society, that spirit of tolerance is needed more than ever. A positive outlook, an abiding hope for future, and a clear course of action characterize Sir Sayyid's mission. AMU and its alumni hold the dreams of Sir Sayyid Ahmed Khan, symbolic of his indefatigable spirit of optimism, which did not accept defeat even in the face of great obstacles. Ladies and gentlemen, we have to judge a person in the era and period in which he has lived. We have to consider the message of Sir Sayyid Ahmed Khan in today's context, political, economic, social, and educational. There are many things which will be achieved by continuous efforts of enlightened persons, and definitely not through politics. Modern scientific thought process, moderation, flexibility, adjustment is required in today's world, and especially by the minorities. Sir Sayyid Ahmed Khan was always a practical man. He did not allow emotions or emotional idealism to overcome his thought process. He believed and practiced engagement and dialogue, and achieved results from the British government of that time which nobody could have contemplated and foreseen at that juncture. Sir Sayyid Ahmed Khan rightly said, "The first requisite of progress of a nation is the brotherhood and unity amongst all sections of the society." Political differences will always be there in a vibrant democracy, and they should be there in a vibrant democracy. But society should be cohesive and devoid of discrimination in any form. There should be no fragmentation or schism in society. Political differences, they are separate matters. Sir Sayyid always realized the importance of peaceful coexistence and composite culture. I am sure that this Sir Sayyid Memorial debate will definitely help in propagating the message of Sir Sayyid Ahmed Khan all over the world. I once again congratulate all the participants and the organizers and wish this program a grand success. Thank you. Thank you so much, sir. Bahut bahut shukriya. Bahut hi achhi speech. जनरल शाह साहब का कनेक्शन ड्रॉप हो गया है और वो किसी वजह से नहीं आ पा रहे हैं. मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा नलसार यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर फैजान मुस्तफ़ा साहब, हालांकि आपको हम अक्सर टीवी पे आजकल देखा करते हैं डिबेट्स, और आपका माशाल्लाह से चैनल भी बहुत अच्छा चल रहा है. मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आज के इस मौजू पे कुछ बयान. बहुत शुक्रिया पुष्किन भाई. वाइस चांसलर ऑफ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी प्रोफेसर तारिक मंसूर साहब, अली भाई, सुफियान साहब और कंटेस्टेंट्स, और यूट्यूब पे जितने भी व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हैं. में क्या बात ऐसी कही जाए कि उसका इम्पैक्ट हो. तो एक चीज सर सैयद के बारे में कही जाती रही कि क्या वो टू नेशन थ्योरी के प्रोपोनेंट्स थे, और इसमें पाकिस्तानी हिस्टोरियंस ने भी बड़ा डैमेज किया. सो व्हाट आई एम गोइंग टू से टुडे इज व्हाट वाज सर सैयद्स आइडिया ऑफ सिटीजनशिप. देयर हैज बीन क्वाइट अ डिबेट in last 2 years in our country about citizenship, Citizenship Amendment Act, how citizenship is to be given. The framers of Indian Constitution has taken a very liberal position, saying
that citizenship will be given on the basis of birth or what is said to be the concept of jus soli. Subsequently, we became narrow-minded and we adopted the concept of jus sanguine so that we look at the blood relationship and then give relationship on the basis of that. Now, true that Sir Sayyid talks of Hindus and Muslims as two nations, but then the whole idea of a nation state was not there in 19th century. It is a product of a later time. But looking at Sir Sayyid's whole idea when he talks of communities as nations, I personally believe that Sir Sayyid is talking of something which in modern multicultural jurisprudence would be called differentiated citizenship. So we are a citizen of India, of course. There are no dual citizenships, so to say. But then while we are citizen of India, we believe in universal citizenship. Simultaneously, we are also members of our cultural communities. So if I am a member of a Muslim community, by becoming the citizen of India, I do not abandon or break my ties or sever my ties with my cultural community. And this is the idea of modern cultural relativism. This is an idea of modern multiculturalism. This is what is called differentiated citizenship. The whole idea of this differentiated citizenship is that one may be different but equal. As the famous book would say that men are from Mars, women are from Venus. So both men and women are different, yet they are equal. Similarly, different cultural communities who live in India, they are different, they are distinct, yet they are equal. There cannot be the dominance of any one particular community. There cannot be the dominance of any one idea or one ideology. And therefore, I feel that this whole idea of Sir Sayyid, that you retain the membership of your cultural community and you celebrate your differences, this goes beyond our classical concept of tolerance. Tolerance, after all, is a negative idea. And that's why in my recent article on RSS Chief, I and this idea that you are a member of a cultural community and you have a right as a member of a cultural community is very specifically recognized in the Indian Constitution, first in Article 29, which says every citizen of India shall have a right to conserve his distinctive language, script, and culture. And then the minorities, whether based on religion or language, have been given the right to set up their own educational institutions and to administer them. And why they therefore, there is no space, no public space, no public square for one particular culture to flourish. And therefore, we need minority institutions, because within that minority institution, whatever is your religious tradition or cultural tradition or ethnic culture, you can celebrate that. And that is why you have Article 30, which gives all minorities, whether based on religion or language, to have their own environment in which that culture will flourish. I would also, in the end, say that that is the liberty to adopt a personal opinion in religious matters was very progressive idea. I think we, instead of going with Sir Sayyid's idea of Azad-e-Rai, where you form your opinion and you follow your opinion, we preferred
for almost now 8 to 9 centuries, taqleed. And that is why when we went for taqleed, then the deterioration of Muslim civilization started. When we were not doing taqleed, then that period, or the period of rise of Islam or first 3 centuries, are called in the European history period of dark ages, because the kind of knowledge revolution which Islam ushered in, under that revolution we have gone ahead in sciences, we had gone ahead in several other disciplines. The moment we adopt taqleed, research comes to an end, questioning comes to an end. And it is unfortunate that many of us, even in Aligarh, do not really practice. And that is part of our problem, that we are not able to adjust to the new realities. What Sir Sayyed said, that we should have scientific temper and spirit of inquiry, today has become a fundamental duty under our constitution of every single citizen of India. So Sir Sayyed was way ahead of his time. He was not talking of 2 countries. He was talking of 2 cultural communities, which as communities, in addition to universal citizenship, retain their cultural identity. And that identity is to be celebrated. That's why the Constitution of India does not have any one language. In fact, there is no national language in India. Hindi is only the official language. We have so many languages in our Constitution, in Schedule 8, and we celebrate. By and large, if you assess our institution, Great Aligarh Muslim University, we have tried to live up to that progressive idea. Except on the theological questions, we failed to go that far as Sir Sayyed had gone. Thank you very much. Thank you very much, sir. So nice. मैं इससे पहले के आगे बढ़ूं, मैं जनरल शाह साहब से दरख्वास्त करना चाहूंगा. आपका कनेक्शन नहीं मिल पा रहा था सर, आप प्लीज अपने ख्यालात का इजहार करें. और आज के इस प्रोग्राम में, सर सैयद मेमोरियल लेक्चर में, अपने व्यूज पेश करें सर. सर आप सुन पा रहे हैं सर? शाह साहब आप सुन रहे हैं? मेरे ख्याल से आवाज नहीं जा रही है. मैं प्रोफेसर सुफियान बेग साहब से दरख्वास्त करता हूं कि इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए आज के इस प्रोग्राम में अपनी ख्यालात का इजहार करें. जनरल साहब आई थिंक फिर डिस्कनेक्ट हो गए हैं. जी सर. ऑनरेबल वाइस चांसलर प्रोफेसर तारिक मंसूर साहब, फॉर्मर वाइस चांसलर लेफ्टिनेंट जनरल जमीरुद्दीन शाह साहब, प्रोफेसर फैजान मुस्तफ़ा साहब, तारिक चौहान साहब और अली भाई, दैट्स हाउ वी फोनली कॉल हिम, एंड खुशकी आगा साहब, अस्सलाम वालेकुम, ग्रीटिंग्स फ्रॉम द अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी. मुझे मुबारकबाद पेश करनी चाहिए खुशकी आगा साहब को. ही हैज कम अप विद अ नोबल आइडिया दैट हैज सेंट many young boys and girls study about the life of Sir Sayyed, because that is something that we had not been doing for the last several years. So at least this competition has sent those boys and girls looking at several books. There is a load of books that have been written on Sir Sayyed, but unfortunately very few readers. So at least this competition has brought those boys and girls to reading the literature which is available on Sir Sayyed. And this is a novel idea of carrying a Sir Sayyed memorial lecture also, because in a lecture there is only a single person who gives his views, but we see many experienced people talking about Sir Sayyed, and many young people are going to speak about Sir Sayyed. So that way it is going to be a very
befitting tribute to the founder of the Aligarh Muslim University, Sir Sayyid Ahmad Khan. Very briefly, I'll touch upon the life of Sir Sayyid, and I see him as a multi-dimensional personality. Because on one hand, when you talk about Asar-us-Sanadid, that seems to be a masterpiece on architecture. Then you go to the other dimension and you see the scientific society which he formed in 1863 to create scientific temperament among the Muslims and also to make the Western knowledge available to Indians in their own language. And for that, he brought out the Aligarh Institute Gazette, which was an organ of the scientific society, and it started in March 1866. And then Tehzeeb-ul-Akhlaq followed. And he also wrote the other dimension. He also wrote the Tafsir of Quran. Now, many people, they argue about the points discussed there. But actually, we forget the backdrop in which that Tafsir was written. In fact, Sir Sayyid wrote that Tafsir for the non-believers. And that was the reason why when a scholar, Islamic scholar, asked Sir Sayyid to give him the Tafsir so that he can go through it, Sir Sayyid very vehemently denied and he said, this Tafsir is not for you. I have written this Tafsir for the non-believers. So that is why you see the ideas that were presented in a modern context. And that brings us to yet another dimension, the far-sightedness that Sir Sayyid had. And you look at the huge Jama Masjid. We were just discussing the other day, in the times of Sir Sayyid, if you bring the entire university, hardly a saf of the Jama Masjid could have been filled. But he built that Jama Masjid in the times thinking that a day would come when this masjid will fall short. And on the Eid days, normal Eid days, we do see that. So the far-sightedness of Sir Sayyid was another dimension. When somebody asked Sir Sayyid, what if Allah subhanahu wa ta'ala is going to ask you, what have you brought? I'll present before them the Musaddas of Hali, Maulana Altaf Hussain Hali, which is a kind of Marsiya Andalus on the condition of the Muslims of India. So he asked Altaf Hussain Hali, Maulana Altaf Hussain Hali, to write it and present it to the readers in India so that they get to learn their lessons on the debacle of Spain. And yet another dimension on the Sir Sayyid's personality is that his teachings are relevant even today. Even though he breathed his last in 1898, but still his teachings are relevant. Some of the points have been touched before me, like unity in diversity. And for that, he gave the example of a bride. You all know that famous example. And then another point that I would briefly touch upon is the conflict resolution. And in that, he wrote beautifully an essay in which he described the two dogs meeting each other. Wo kutte aapas mein dekhte hain, phir dheere dheere unke halak se aawaz nikalna shuru hoti hai, phir wo ghurrate hain, phir wo guttham gutta ho jaate. So that very, very vividly and appropriately captures the kind of conflicts we are into despite these modern times. So Sir Sayyid was an epitome of knowledge. And it is just that we keep wondering why we haven't been able to bring forth more Sir Sayyids. And I would end by quoting from Jawab-e-Shikwa, Safaya Dahar se Batil ko mitaya kisne, Nau-e-Insa ko Ghulami se chudaya kisne, Mere Kaabe ko Jabino se basaya kisne, Mere Quran ko Sine se lagaya kisne, The to Aba wo tumhare hi, magar tum kya ho, haath par haath dhare muntazire farda ho. So this is the point that we should keep wondering for times to come. Thank you very much for giving me this opportunity. Thank you so much, Professor Faizan, Professor Sufyan Beg sahab, I'm sorry. Bahut hi achhi speech aur General Shah sahab ka connection bar bar kat raha hai, to hum aage badhte hain.
और आज हमारे जो एक बहुत खास मेहमान थे जनाब तारिक चौहान साहब, वो ट्रैवल कर रहे हैं, उनकी स्पीच में एंड में सुनाऊंगा। अब मैं इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहूंगा सेकंड फेज में और अपने आज के कंटेस्टेंट्स को वन बाय वन बुलाना चाहता हूं, और आप जूरी मेंबर्स से दरख्वास्त है कि उनको जो मार्क्स हैं वो मुझे व्हाट्सएप कर दें, मेरे ख्याल से तो बेहतर रहेगा, मैं कोलेट करके अनाउंस कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं बुलाना चाहूंगा मिस आफिया रिजवी, जिन्होंने अलीगढ़ से बीए किया है पॉलिटिकल साइंस में और ये मेरठ की रहने वाली हैं। बड़ा ही मुश्किल मरहला था हमारे फर्स्ट राउंड में जूरी के लिए, क्योंकि इतने अच्छे स्टूडेंट्स, इतनी अच्छी स्पीचेस, इतना अच्छा कंटेंट था, और हमारे जो जूरी मेंबर्स थे मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जनाब उमर पीरजादा साहब जो कि हमारे पीआरओ हैं अलीगढ़ में, अली भाई हमारे, प्रोफेसर आफाक अहमद साहब सुल्तान काबूस यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, सादात अल हाशमी, हारून खान साहब ओमान से, इमरान अहमद साहब, हारून अकमल साहब और फ़हीम साहब थाईलैंड से। तो इन लोगों ने फर्स्ट राउंड को जज किया था, जिससे ये पांच कंटेस्टेंट आज निकल के आए हैं। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ आफिया आप अपनी स्पीच का आगाज करें, और आपका टाइम है 5+1। जी स्टार्ट। बड़ी मुद्दत में साकी भेजता है ऐ समस्ताना, बदल देता है जो बिगड़ा हुआ दस्तूर मैं खाना। मोहतरम शेखुल जामिया, मेहमानान खुसूसी, जज साहिबान, असातज़ाए कराम और इस महफिल से जुड़े तमाम मेरे अजीज तालिब इल्म साथियों, अस्सलामु अलैकुम। सदरे आली वकार, मैं हैरान और परेशान बल्कि नादिमो पशेमान हूँ कि किस तरह इस मुख्तसर वक्त में मुसलहे उम्मत, मुफक्किरे कौम, मुहसिने मिल्लत, सर सैयद अहमद खान जैसी अजीमुल मर्तबत और बेनज़ीर शख्सियत की ज़ात और सिफात पर मुकम्मल रोशनी डालूं। उनकी अदबी अजमत और सियासी बसीरत का एतराफ करूं, ये कौम मिल्लत के लिए दी गई उनकी बेमिसाल कुर्बानियों की दास्तां सुनाऊं। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए की गई उनकी काविशों का तस्करा करूं, या अपनी कौम की इस्लाह के लिए उनकी लगन, तड़प और मुखलिसाना ईसार जिद्दोजहद की तस्वीर कशी करूं। समझ में कुछ नहीं आता कि छेड़ू दास्तान कैसे, लेकिन शहर दिल्ली जिसे सदियों से हिंदुस्तान का दिल होने का फख्र हासिल रहा है, उसी दिल्ली शहर के एक मजहबी घराने में 17 अक्टूबर 1817 में एक बच्चे की पैदाइश हुई, और आने वाले वक्त में ये बच्चा मुल्क मिल्लत की तकदीर बदलने वाला है, ये अंदाजा उस वक्त शायद ही किसी को। हाजरीन कौम मिल्लत के लिए सर सैयद की खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। उनकी मुखलिसाना काविशों ने तमाम तर शोबा हाय हयात को यकसा तौर से मुतासर किया। सर सैयद ने अपनी कौम को गफलत और जहालत के अंधेरों से निकालकर इल्म दानिश की रोशनी में ला खड़ा किया। पूरी कौम को एक जिस्म मानकर उसके मर्ज की तशखीस की और उसका इलाज जदीद तालीम को बताया। एक तरफ असबाब बगावत हिंद लिखकर अंग्रेजों की गलत फहमियों का इजाला किया, तो दूसरी तरफ साइंटिफिक सोसाइटी कायम करके लोगों में साइंसी रुझान को बढ़ाया, तो तीसरी तरफ रिसाला तहजीबुल अखलाक जारी करके एक गाफिल कौम की इसलाह का बेड़ा उठाया, और साथ साथ उस पुराशुब दौर में अपने खून जिगर की रोशनाई से 1600 मकालात की 16 जिल्दें, मकतूबात की 3 जिल्दें और खुतबात की 2 जिल्दें अपनी यादगार छोड़ी। हाल ये कि उस शख्स ने अपने लिए कुछ न किया और खुद को मुल्क और कौम की खिदमात के लिए वक्फ कर दिया। हाजरीन उस शख्स ने अपनी कौम की तरक्की की कोशिशों में गालियां खाई, घर घर जाकर फकीरों की तरह चंदा मांगा, और हद तो तब हो गई जब उस बारिश सैयद जादे ने अपनी कौम की खातिर पांव में घुंघरू बांधे, या इससे आगे बढ़कर कभी जरूरत पेश आई तो अपनी अहलिया के तमाम जेवरात बेच डाले, ये विलियम मेयर के किताब का जवाब देने के लिए अपना घर गिरवी रखा। या इस बात को मैं यूं कह दूं कि उस शख्स के ख्वाबों का आशियाना तो दुनिया की वो अजीम और शान ताकत अंग्रेज भी ना तोड़ सके जिनकी हुकूमतों के सूरज कभी डूबा नहीं करते। और देखते देखते एमएओ कॉलेज की तामीर का फैसला हुआ। दूसरे दिन लॉर्ड लिटन ने कॉलेज का संग बुनियाद रखा, तीसरे दिन सर जॉन स्ट्रेची ने कॉलेज के मरकजी हॉल की बुनियाद रखी, चौथे दिन तामीर शुरू हुई और पांचवें दिन हॉल का इफ्तिताह हुआ। ये कहा जाता है कि दुनिया 6 दिनों में बनी थी, लेकिन ये 5 दिन नवंबर 1875 से 1894 तक पूरे 19 तकलीफ दे और सब आजमा बरसों को मुहित हैं।
आखिरकार इस एमएओ कॉलेज ने मंसूबाबंदी से इफ्तिताह तक क्या कुछ नहीं देखा। इसकी तामीर का काम तो रुक रुक कर चलता था और चल चल कर रुक जाता था, लेकिन तमाम मुखालफतों मुश्किलात के बावजूद हार नहीं मानी और देखते देखते मदरसतुल उलूम एमएओ कॉलेज होते हुए आज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल में हमारे सामने मौजूद है कि जिसकी इल्म की राह में कामयाबी और तरक्की देखते हुए जमाने के शायर अपने कलम को ना रोक सके और ये लिख गए जो अब्र यहां से उठेगा वो सारे जहां पर बरसेगा, जो अब्र यहां से उठेगा वो सारे जहां पर बरसेगा। हाजरीन, ये तालीमी परचम सिर्फ कौम के मर्दों तक महदूद नहीं रहा बल्कि इसी कौम से निकले सर सैयद के शागिर्द शेख अब्दुल्ला ने खवातीन की तालीम का बेड़ा उठाया और ये 100 सालाना मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ की तमाम कामयाबियों में से एक अहम कामयाबी उभर कर आई। विमेंस कॉलेज का वजूद में आना अपने आप में एक बड़ी तारीखी तब्दीली है कि जिस वक्त हुकूमत हिंद औरतों को तालीम याफ्ता बनाने के लिए होम ट्यूशन की मुहिम शुरू कर रही थी तो उस जमाने में एएमयू के विमेंस कॉलेज की खवातीन आला अखलाक किरदारी तरबियत के साथ साथ बीए और एमए की डिग्री लेकर मुल्क को बेरोने मुल्क में इल्मी और अदबी खिदमात अंजाम दे रही थी और आज भी मजाज की जुबान में अपने आंचल से परचम लहराकर मुल्क कौम का नाम रोशन कर रही है। हाजरीन, सैयद अहमद सिर्फ साहिब नजर नहीं था बल्कि साहिब अमल भी था और उनकी तहरीर और तकरीर का मुताला इस जमाने के हवाले से किया जाए तो बेशुमार खूबी और खिदमात रोशन होती चली जाएंगी। और सर सैयद के यही कारनामे देखकर जमाने के मुखालिफ अकबर अलाहाबादी आखिर में ये कह गए कि हमारी बातें ही बातें थी, सैयद अहमद काम करता था। नीज अपनी कौम के समाजी और सियासी अमराज की शनाख्त करते हुए इल्म फन का ये गहवारा आखिरकार 27 मार्च 1898 में इस दयार इख्वानी से कूच कर गया और मरते दम तक ये नसीहत कर गया कि ऐ साहिबो, लाख मुश्किलात के बावजूद जज्बात के रौ में मत बहना, हुकूमत वक्त से टकराने के बजाय सूझबूझ से काम लेना, बिरादराने वतन को भी साथ लेकर चलना और तमाम चीजें वक्त के मुताबिक हो सकती हैं अगर तालीम को अपनी तरक्की का जीना बनाओगे। लिहाजा अब इस चमन सर सैयद के बुलबुल होने के नाते हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम उनकी जिंदगी को पढ़ें, समझें, उस पर अमल करें। आखिर में अल्लामा इकबाल की नज्म सैयद की लौह तुर्बत के चंद अशार के साथ रुखसत होना चाहूंगी। ऐ के तेरा मुर्ग जा तारे नफस में है असीर, ऐ के तेरी रूह कतार कफस में है असीर, इस चमन के नगम पैरों की आजादी तो देख, शहर जो उजड़ा हुआ था उसकी आबादी तो देख, फिक्र रहती थी मुझे जिसकी वो महफिल है यही, सब्र इस्तक़लाल की खेती का हासिल है यही, संग तुर्बत है मेरा गिरवी दा ए तकरीर देख, चश्मे बातिन से जरा इस लौह की तहरीर देख, चश्मे बातिन से जरा इस लौह की तहरीर देख। आपकी समानतों का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आफिया रिजवी। अब मैं बुलाना चाहूंगा अगली कंटेस्टेंट सुबूही वसीम, जो के एक लॉ की स्टूडेंट है और आपका ताल्लुक सहारनपुर से है। जी सुबूही, आपका माइक सुबूही अनम्यूट कर लें प्लीज। माइक जी बोले स्टार्ट जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब शेखुल जामिया सुफी और मौलवी साहिब, मैं सुबूही वसीम आप सबको सलाम पेश करती हूँ और तहे दिल से वर्टेक्स दुबई इवेंट पर आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि एक मुबारक मौके पर अपने ख्याल के इजहार का मौका मिला है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ये 100 साल हम सब के लिए फख्र की बात है। ये वो सपना था जिसको अजीम शख्सियत सर सैयद अहमद खान ने देखा था। उनके औसाफ को मुख्तसर वक्त में बयान करना गोया समुद्र को कूजे में समेटने के बराबर है। सर सैयद अहमद खान इम्तियाज मजहब व मिल्लत एक इम्तियाज खुदावंती हैं और जब वह अतिया खुदावंती हैं तो उनकी तमाम सरगर्मियां भी सदिया खुदावंती है। तमाम सर जनाब सर सैयद अहमद खान को दूर अंदेशी की सलाहियत हासिल हुई और वो तवील अरसे तक गौर व फिक्र करते रहे और पाया कि कुव्वत फिक्र व अमल पहले पना होते हैं और फिर किसी कौम की शौकत पे जवाल आता है। उस वक्त पर हमारी कौम की सबसे ज्यादा साइंटिफिक तालीम की जरूरत थी। जनाब आला सर सैयद
साहब ने इसी मुहिम को वाहिद मकसद बनाया और दर दर की ठोकरें खाई। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम उस तकलीफ का अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं। अगर गौर से देखा जाए, उस वक्त जो अंग्रेजी कौम का दावा था कि वह हिंदुस्तानियों को तहसीब सिखाने आए, वो गलत था, क्योंकि ऐसा तो नहीं, अंग्रेजों से पहले हिंदुस्तानी कौम जाहिल थी। उस वक्त माशरे में बदलाव आ रहे थे और दूर अंदेशी की जरूरत थी ताकि वक्त के साथ साथ चला जाए। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए 1857 के बाद दारुल उलूम देवबंद व मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज की तामीर की गई। कौम की तरक्की के लिए उस वक्त सबसे अहम माशरे को इजारादारी निजाम से निजात दिलाना था, और उसी मकसद के लिए जनाब सर सैयद अहमद खान ने झोली फैलाकर चंदा इकट्ठा किया, और जिससे इदारे की तारीफ हुई और इदारा बड़े लोगों की जागीर से निकल गया, जिसने हम सबको बराबरी का हिस्सा दिया। यहाँ तक आज भी हम इसी चीज के लिए लड़ रहे हैं कि इदारों को निजी होने से बचाया जाए। क्या हमने ये सोचा है कि आने वाले वक्त में हमारी कौम इसका मुकाबला कैसे करेगी? क्या हम इस काबिल हैं कि अपने बच्चों को निजी इदारों से तालीम हासिल करा सकते हैं? गौर व फिक्र की बात यह है कि हम दोबारा उसी दौर में जा रहे हैं जहां पर सर सैयद अहमद खान ने बराबरी पाने के लिए अहम कदम उठाए थे। जैसा कि मशहूर शायर अल्लामा इकबाल ने कहा है, सितारों से आगे जहां और भी है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। हमें आज भी वही कदम उठाने की जरूरत है जो सर सैयद अहमद खान ने उठाए थे। जिस वक्त सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की तश्कील की, उन्होंने इसी वक्त उन्होंने बदलते वक्त की नजाकत को समझते हुए मसूदात को नए सिरे से महफूज किया ताकि आने वाले वक्त के साथ हम अहम हो सके। इतना ही नहीं, उनका मानना था कि मुजाहिरा करना हर कौम की पहचान है। जरूरी है कि हम बदलाव को पहचान कर उसकी पहले से ही तैयारी करें। हमारी कौम में रहनुमा मौलाना अबुल कलाम आजाद का भी कौम है। अगर तुम सिर्फ अपने लिए जिंदा हो तो इसका मतलब तुम सिर्फ अपने कौम के लिए जिंदा लाश हो। और आज भी वही जरूरत दरपेश है, क्योंकि हम जदीद तालीम में कोसों दूर हैं और वक्त बदलने के बाद सोचते हैं अब क्या किया जाए, जिसका जीता जाता सबूत आज के टाइम पे होने वाले आम धरने हैं। जनाब सर सैयद अहमद खान का सफर बहुत लंबा था। यहाँ तक उन्होंने तालीम को एक अजनास की पहलू की तरह देख अपनी मुहिम को आगे बढ़ाया और सबके सामने हाथ जोड़ झोली फैलाकर कहा, मुझे मत रोको, अपने बच्चे का घर बनाने वाला नौकर समझो, सब तालीम हासिल करो, हम तुम्हें नौकरी सरकारी नौकरी दिलाएंगे। उस वक्त की नजाकत को समझते हुए उन्होंने तैयारी कर ली थी ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग पढ़ें और सबको रोजगार मिले। आज अगर सर सैयद अहमद खान आला तालीम के मुआने को देखते, बेशक गंभीर हो जाते कि जहां आबादी में हम 14% हैं, वहां आला तालीम में 5% तलबा और 5% उस्ताद हैं। और अगर कहीं पेशावराना तालीम की बात करें तो बेशक सर सैयद अहमद साहब उनका वाहिद मकसद आगे बढ़ता रहना था और हम कहीं रुक गए हैं। नए पौधे लगाना तो दरकिनार हम बुजुर्गों के लगाए हुए पौधों को ही नहीं सींच पा रहे हैं। हमें उन वसाइल को इस्तेमाल करना होगा जिससे हमारी कौम को रोजगार के दरवाजे खुले, जिसकी जरूरत हमारे मुल्क को है। ये दूर अंदेशी ही हमारे आने वाले वक्त से लड़ने की हिम्मत देगी। जनाब सर सैयद अहमद खान ने बड़ी मायूसी के साथ एक किताब में लिखा, जिस वक्त कौम डूब रही थी उस वक्त जायजे के हिसाब से मालूम हुआ कि हमारी कौम का 3/4 हिस्सा ऐसा है जिसमें छोटे किसान और मजदूर रहते हैं। वो तपते हुए धूप में अपने कमजोर जिस्म पे वजन उठाते हैं और जो अपनी कमाई है वो कर्ज में दे देते हैं। अगर आज सोच समझ कर चला जाए तब हमें आबाद कर सकता है, लेकिन उसके लिए हमें उन सबको तालीम याफ्ता बनाना होगा। आज फिर से वो दौर हमारे सामने खड़ा है। किसान महाजनों के कर्जों में उलझ गए हैं, यहाँ तक कि किसान कर्जबंदी की वजह से अपनी जान दे रहे हैं। इस बात की मैं भी जवाबदेही होंगी, क्योंकि मेरे वालिद साहब एक छोटे किसान हैं और मुझे उनकी तकलीफ और कर्ज अदायगी का अंदाजा है कि किस तरह जद्दोजहद से उन्होंने अपनी 3 बेटियों को दही माहौल से निकाल कर तालीम याफ्ता बनाया कि आज मैं इस काबिल हूँ कि आप सबके सामने अपनी बात पेश कर रही हूँ। जरूरत है हम सबको इसी तरह अपने बच्चों का हौसला अफजाई की, ताकि हर वालिद अपनी बेटियों को इसी तरह आगे ले जाए सर सैयद के ख्वाब के हिसाब से। जैसा कि सर सैयद अहमद खान ने कहा है, अगर हम कौम की भलाई चाहते हैं तो इलम का हुनर सिखाएं जो इंसान में तहजीब व दूर अंदेशी पैदा करेगी। और जैसे जैसे तालीम आम होगी, लोग सियासती और की तरह रुझू होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, अलीगढ़ से तालीम हासिल करने के बाद जो जोश हमारे दिल में होता है, उसी जोश के साथ हमें आगे बढ़ना है और बहुत सारे तलबाओं को आगे बढ़ाना है, क्योंकि
यही सर सैयद अहमद का ख्वाब था और यही सर सैयद अहमद का सपना था जिसके लिए वो खुआर होते रहे, दर दर की ठोकरे खाते रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हम तलबाओं को आगे बढ़ाएंगे इससे सर सैयद अहमद खान साहब का ख्वाब पूरा होगा, क्योंकि जो अब्र यहाँ से उठेगा वो सारे जहां पर बरसेगा, जो अब्र यहाँ से उठेगा वो सारे जहां पर बरसेगा। एट लास्ट मैं फाइनल अपनी बात को यही कहकर खत्म करना चाहूंगी कि हमें सर सैयद अहमद के विजन के साथ साथ उन नई चीजों पर गौर फिक्र करने की जरूरत है जिसके लिए उन्होंने अपनी जिंदगी का एक अहम हिस्सा गुजारा, जिसके लिए उन्होंने दर दर की ठोकरें खाई, जिसके लिए वो रोते रहे, यहाँ तक मुजरा किया और सबके सामने झोली फैलाकर भीख मांगते रहे कि ए मेरे वतन के लोगो, ए मेरी कौम, खड़े हो जाओ, अभी भी वक्त है, नहीं तो बर्बाद हो जाओगे। हमें उनके ख्वाब को आगे बढ़ाना है। जजाकल्ला, अस्सलाम वालेकुम। आप म्यूट हैं अब पुष्किन। आई एम सॉरी। अब मैं आना चाहूंगा अम्मार खान, बहुत बहुत शुक्रिया सुबुई, बहुत अच्छी तकरीर आपने करी। अम्मार खान की तरफ, अम्मार खान जिनका ताल्लुक हैदराबाद से है, और आप अम्मार, आप म्यूट हैं। आप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीएससी केमिस्ट्री में हैं, पढ़ रहे हैं जी। अम्मा स्टार्ट करें प्लीज। स्टार्ट। हेलो जी जी, आवाज आ रही है जी। بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد تخت دیتا ہے تاج دیتا ہے عظمتوں کا مزاج دیتا ہے جن کا کردار ہو بلند ان کو زمانہ خراج دیتا ہے عزت معاف صدر عالی وقار وائس چانسلر پروفیسر طارق منصور صاحب قابل احترام منصف صاحبان دنیا بھر کے مایہ ناز وسط فخر و افتخار علی کے خواتین و حضرات اور معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سر سید کی کارکردگی اور ان کے اندر قوم کے لیے جذبہ فکر اور جدید تعلیم کی اہمیت پر بیان کرنا گویا سمندر کو کوزے میں سمونے کے مانند ہے سامعین اکرام ہندوستان میں 19ویں اور 20ویں صدی میں بہت سی شخصیات پیدا ہوئی ان میں سر سید احمد کی شخصیت ایک منفرد حیثیت رکھتی ہے وہ ایک پرزور اور پرکشش شخصیت کے مالک تھے ان کے اندر حب الوطنی قوم پرستی ایثار و قربانی کا جذبہ بدرجہ اتم موجود تھا سامعین اکرام پرآشوب دور میں قومی یکجہتی اور مادر وطن سے محبت اور دیگر ہم وطنوں کے ساتھ شیر و شکر بن کر رہنے کی تلقین کرنا اور وہ بھی مذہب کے دائرے میں رہ کر کرنا جوئے شیر لانے سے کم نہیں تھا محسن قوم کو حکومت وقت نے سر کے خطاب سے نوازا سامعین اکرام سر سید نے رسالہ تہذیب الاخلاق نکال کر قوم کی اصلاح کا بیڑا اٹھایا اور قوم کی ذہن سازی کی مسلمان مغربی ظلم و جبر سے تنگ آ چکے تھے اس وجہ سے مسلمان ہر مغربی چیز سے نفرت کرتے تھے حتیٰ کہ جدید تعلیم کو کفر سمجھتے تھے ایسے حالات میں مسلمانوں کو جدید تعلیم سے جوڑنا ایک بڑا امتحان تھا جس کو سر سید نے قبول کیا اور اس پر کامیابی حاصل کی سر سید نے جدید تعلیم کے فروغ کے لیے جھولی پھیلائی اور اپنے گھر کی عورتوں کے زیورات تک بیچ دیے لوگوں نے طرح طرح کی تہمتیں لگائیں لیکن آپ عزم کے پختہ تھے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ باسم ربک الذی خلق صدق اللہ العظیم اسی کے سبب سر سید نے تعلیم کی اہمیت کو سمجھا اور تعلیم کے فروغ کے لیے کام کیا سر سید قوم کے نوجوانوں کے لیے کہتے تھے پڑھو اور آگے بڑھو 1870 میں انگلینڈ سے واپس آنے پر ان کے ذہن میں سماجی اصلاح اور تعلیمی تصور کا ایک واضح خاکہ موجود تھا سر سید نے محمدن اینگلو اسکول اور نیشنل کالج علی گڑھ میں قائم کر کے تعلیمی مشن کو عملی جامہ پہنایا اور سماجی اصلاح کا کام انجام دیا دین اور دنیا کے بارے میں
सर सैयद का नुक्ते नजर था कि एक हाथ में कुरान और दूसरे में जदीद उलूम और सर पर ला इलाहा इल्लल्लाह का ताज जिससे दीन और दुनिया दोनों समझ सकती है। सर सैयद कौम में कोई एतमादी पैदा करना चाहते थे। उठ के अब बज़्मे जहां का और ही अंदाज है, मशरिको मगरिब में तेरे दौर का आगाज है। सामईन इकराम, सर सैयद को खराज अकीदत पेश करने के लिए हर साल सर सैयद डे 17 अक्टूबर को बड़े अदब एहतराम से मनाते हैं। सर सैयद ने अजल से ही जेवर तालीम से हिंदुस्तान की नस्ल को आरास्ता करने की जबरदस्त तलब व तड़प थी। सर सैयद ने साइंसी व तकनीकी और जदीद तालीम के इर्तिका के लिए जो स्कूल और कॉलेज की शक्ल में बीज बोए थे, आज तनावर दरख्त एएमयू की शक्ल अख्तियार कर चुकी है। दुनिया के कोने कोने से आला तालीम हासिल करने की गर्ज से हमारी नौजवान नस्ल एएमयू में आ रही है और आला साइंसी फनी जदीद तालीम और तरबियत हासिल कर रही है, जो सर सैयद की कोशिशों और काबिशों की मरहूने मिन्नत है। अज़्म पुख्ता हो तो पत्थर से पसीना निकले, अज़्म पुख्ता हो तो पत्थर से पसीना निकले, हो लगन सच्ची तो मेहनत से खजीना निकले। मैं सर सैयद एक्सेलेंस अवार्ड कमेटी का ममनून हूं कि हिंदुस्तान के इस अजीम सपूत के लिए एएमयू सत्साला जश्न के मौके पर सर सैयद मेमोरियल लेक्चर के एहतमाम के लिए इनेकाद किया। काबिले मुबारकबाद हैं तमाम वो तंजीमें जो सर सैयद को खराज अकीदत पेश करने के लिए मुंतजर रहती हैं, जिनकी मुखलिसाना कोशिशों ने आज हमें ये दिन देखना नसीब किया। सामईन इकराम, सर सैयद ने अपने फिक्रो खिदमात से जो जदीद तालीम की शमा जलाई थी, उसकी रोशनी आज सारे आलम को रोशन कर रही है। तारीख साज शख्सियत सर सैयद अहमद खान ने तालीमी, सियासी और समाजी खिदमात से कौम का खोया हुआ वकार बहाल करवाया, इसलिए कौम सर सैयद को अपना रहबर मानती थी, मानती है और मानती रहेगी। सामईन इकराम, सर सैयद जैसी शख्सियत सदियों में पैदा होती है। मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इन अशआर पर करता हूँ। रोशन ख्याल था वो जताता चला गया, नक्शे कोहन को कैसे मिटाता चला गया, लेकिन सलफ से था वो भी जुड़ा हुआ, माजी बहाल कल को मिलाता चला गया। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया मार्क। अब मैं बुलाना चाहूंगा याकूब मुर्तजा साहब को, जिनका ताल्लुक जो कि लॉ कर रहे हैं और एएमयू की जो ब्रांच केरला में वहां से कर रहे हैं। जी याकूब, अपने शुरुआत करें प्लीज। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आवाज आ रही है आप तक? जी हाँ, बिल्कुल आ रही है। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु अला नबीयिह व रहमतुहु अला अबी व सलामतुहु अला उम्मी व अला मन अहसन इलैया। मुअज्जज सामईन किराम और चमन सर सैयद के महकते दमकते फूलों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसो, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसो, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। मुअज्जज़ सामईन किराम, यूरोप के तकरीबन तमाम मौर्रिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मुसलमानों ने इस्लाम के गोल्डन एज में अगर इल्म साइंस की बुनियाद न रखी होती और मुस्लिम साइंस दानों ने अपनी तहकीकात और इख्तिराआत दुनिया के सामने न पेश किया होता, तो आज यूरोप तरक्की और उरूज के इस मकाम पर कभी नहीं पहुँच पाता। इस्लाम का ये वही गोल्डन एज है जिसने अगर एक तरफ इमाम मालिक, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफई, इमाम बुखारी और इमाम गजाली जैसे इस्लामिक स्कॉलर्स पैदा किए, तो दूसरी तरफ इब्ने इसहाक, जाबिर बिन हय्यान, इब्नुल हैसम, बेरूनी, राजी और फाराबी वगैरह पैदा करके साइंस की दुनिया में एक इनकलाब बरपा कर दिया। बेआईनी ही
इसी तरह हिंदुस्तान की मौजूदा तारीख हमें बताती है कि सर सैयद की तालीमी तहरीक और तालीमी नजरिए ने एक ऐसा इनकलाब बर्पा कर दिया जिसने एक मुरझाई हुई और मायूस कौम के अंदर एक नई रूह फूंक दी। सर सैयद हिंदुस्तानी मुसलमानों को उसी गोल्डन एज में ले जाना चाहते थे जहां दीनी व दुनियावी तालीम की तफरीक न थी और जहां एक ही दानिशगाह से अगर एक तरफ अबू हनीफा व शाफई और बुखारी व तिर्मिजी निकला करते थे तो दूसरी तरफ बेरूनी व फाराबी और इब्न खल्दून जैसी अजीम शान शख्सियतें पैदा होती थी। अगर उनके एक हाथ में कुरान था तो दूसरे हाथ में साइंस, और यही सर सैयद अहमद खां का निजाम तालीम का नजरिया भी था। चुनांचे सर सैयद ने मदरसतुल उलूम जो एमओ कॉलेज के नाम से मशहूर हुआ जैसा तालीमी इदारा कायम करके और अपने तालीमी नजरिए को अमली शक्ल में पेश करके एक ऐसी नजीर कायम की जिसने हिंदुस्तानी मुसलमानों की तामीर और तरक्की में एक बेमिसाल किरदार अदा किया। जरा सोचिए तो सही, अगर सर सैयद अहमद खां ना होते तो आज सूरत हाल क्या होती? अगर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का क्याम ना होता तो आज मुसलमानों की तालीमी और माशी सूरत हाल क्या होती? आज सरकारी इदारों में जो कुछ मुस्लिम ब्यूरोक्रेट्स और अहलकार नजर आ रहे हैं, जो साइंसदान डॉक्टर्स इंजीनियर्स प्रोफेसर्स और टेक्नीशियंस नजर आ रहे हैं, सब उसी तालीमी नजरिए की रहीने मिन्नत है जिसको आज से 100 साल पहले से सैयद अहमद खान ने पेश किया था। मगर सामईन किराम ठहरिए, जरा ठहरिए, ये तो कमाल था सर सैयद अहमद खां का, मगर हमने क्या किया? थे तो आबा वो तुम्हारे ही, मगर तुम क्या हो? चमन सर सैयद के नौनिहालो, क्या हमने सर सैयद के तालीमी नजरिए को आगे बढ़ाया? क्या हमने उनके तय करदा खतूत पर चलते हुए मजेदारे कायम किए? क्या हमने सर सैयद के ख्वाबों की ताबीर ढूंढने की कोशिश की? क्या 20 करोड़ मुसलमानों के लिए सिर्फ एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया काफी है? हरगिज नहीं। मुस्लिम कौम ने, मैं नहीं कहता कि सर सैयद के तालीमी नजरिए को यकसर ठुकरा दिया, हम अगर इतना जरूर है कि हमने पूरी ईमानदारी और इखलास व वफादारी के साथ उस पर अमल नहीं किया। उसी का नतीजा है कि आज सच्चर कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक मुसलमान आईएएस में 3%, आईपीएस में 4%, रेलवे में 6.5% और हेल्थ में 4.4% मौजूद है। और जहां तक दूसरे शोबों की बात है तो वहां कोई वजूद ही नहीं, जबकि हमारे मुल्क में मुसलमानों की तादाद तकरीबन 15% बताई जाती है। अगर इस कौम ने सर सैयद के तालीमी नजरिए पर पूरी ईमानदारी के साथ अमल किया होता तो आज सूरत हाल मुख्तलिफ होती और ये कौम साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में दूसरी कौमों से कहीं आगे होती। चमन सर सैयद के खोशा चीनो, क्या यह मुमकिन नहीं कि आज हम अलीग बिरादरी यह तय कर लें कि मुल्क के हर सूबे में असर नौ सर सैयद के ख्वाबों का महल तामीर करेंगे? अगर हम ये तय कर लें कि मुल्क के हर हिस्से में एक मुस्लिम यूनिवर्सिटी खड़ी कर देंगे जो हर मजहब और हर तबके के बच्चों की तालीम और तरबियत का ऐसा मरकज हो जो हिंदुस्तान की तालीमी समाजी सियासी और माशी सूरत हाल तब्दील करके रख दे, क्या ये मुमकिन नहीं कि हम में से हर नौजवान अपने अपने इलाके का सर सैयद अहमद खां बन जाए? यकीनन मुमकिन है। आइए हम और आप याद करते हैं कि हम लोग हर सूबे और हर शहर में सर सैयद के तालीमी नजरिए को आम करेंगे और उनके मिशन को आगे बढ़ाएंगे। यही अपने मुहसिन सर सैयद अहमद खां को खिराज अकीदत पेश करने का सबसे अच्छा और बेहतर तरीका है। नेल्सन मंडेला ने कहा था, एजुकेशन इज द मोस्ट पावरफुल वेपन विच यू कैन यूज टू चेंज द वर्ल्ड। तालीम दुनिया का सबसे पावरफुल हथियार है जिसके जरिए आप दुनिया को बदल सकते हैं, और यही सर सैयद अहमद खान ने हमें भी सिखाया था। आइए हम भी सर सैयद के तालीमी नजरिए के जरिए हिंदुस्तान की तकदीर बदलने का आहद करें। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खूब याकूब, आप मल्लापुरम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, लॉ पढ़ रहे हैं। अब मैं आखिरी कंटेस्टेंट की तरफ जाना चाहूंगा जिनका ताल्लुक अलीगढ़ से है। आप आसिफ सऊद, आप एमएससी कर रहे हैं अलीगढ़ से। जी आसिफ, सलाम अलैकुम, आइए। दो मिनट रुक जाए, मेरे ख्याल से अजान हो जाए। जी Thank you.
सर मैं शुरू करूं जी आसिफ प्लीज शुरू करें जी आसिफ शुरू करें। मेहमान खुसूसी जज साहिबान वर्टेक्स इवेंट दुबई के जिम्मेदारान कितने आ गए सबके आ गए पुराने चार आ गए 1757 में पलासी की 1857 की पहली जंग आजादी तक 100 साल खुरेज इनकलाब और शाहजहानाबाद के मलबे से मुसलमानों के जख्मी मुस्तकबिल को अपने हाथों में लेकर सर सैयद ने अलीगढ़ में नजरिए की वो शमा जलाई कि जिसका तवाफ करते हुए नस्लों ने अपने हिस्से के सूरज को गुरूब होने से बचा लिया। हर अहद किसी नजरिए या किसी शख्स के जेरे असर होता है। सर सैयद के तमाम एहसानात में असरार सनादीब और असबाब बगावत हिंद हमारी शनाख्त है, जिसमें सर सैयद ने इस बात पर जोर दिया कि 1857 की पहली जंग आजादी बरतानवी हुकूमत के रवैये और गलत हिकमत अमली का नतीजा थी। वहीं दूसरी तरफ सर सैयद ने मुसलमानों को यह समझाने की कोशिश की कि ताकत का सरचश्मा, ताकत का मंबा अगर कुछ है तो वो जबान है और जदीद तालीम है। जनी का नहीं बल्कि जहालत और इल्म, और उसके बाद मुखालफत का जो तूफान बरपा हुआ उसका अंदाजा आपको मौलाना हाली की हयात जावेद जलालुद्दीन अफगानी के गुरबतुल उफका और अपने हुजरों और खानकाहों में बैठकर दीन की हिफाजत का दावा करने वाले हामियाने दीन के फतवों से लग जाएगा। जमाने वालों, तुम्हारे मोहसिन ने जान दी है तुम्हारी खातिर, तुम्हारे सोचों में जीने वाला तुम्हारे तीरों से मर गया है। सदरेजी वकार उस वक्त मुसलमानों को जदीद तालीम की तरफ लेकर आना बहुत मुश्किल था, क्योंकि हर वो चीज जिसका ताल्लुक बरतानवी हुकूमत से था मुसलमान उससे नफरत करता था। और उसके बाद और इसका अंदाजा आपको इन बातों से लग जाएगा कि 1835 के बंगाल में लॉर्ड मैकोले को दी गई 8000 उलमाओं की अर्जी कि जिसमें उन तमाम ने मुसलमानों के लिए जदीद तालीम की मुखालफत करते हुए सिर्फ मदरसों के फंड मांगे, या फिर विलियम हंटर की मार्कतुल आरा किताब द इंडियन मुसलमान के सफों पर दर्ज वो आंकड़े हैं जो चीख चीख कर इस बात की गवाही देते हैं कि किस तरह से मुसलमानों ने खुद को जदीद तालीम से बाइत रखा। वो कौम की जिसको लगता था कि लाल किला और कुतुब मीनार की बुलंदियां उसकी अजमत और सिफत का ऐलान कर रही हैं, असल में अपने आने वाली नस्लों को ईंट और पत्थर के सिवा विरासत में कुछ ना दे सके। लेकिन इस हैबतनाक माहौल में भी सर सैयद की जुर्रत रिंदाना इस बात की गवाही देती है, सर सैयद की जुर्रत रिंदाना इस बात की गवाही देती है कि मोहम्मद सर सैयद की कमिया था जो हिंदुस्तानी मुसलमान और अकवाम आलम के दरमियान खजफे भूत बनकर खड़ी थी। मौजूदा सामईन, मैं ये समझता हूं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में या दीगर तालीमी इदारों में मुसलमानों को तालीमी बसारत का मौका मिल पा रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ सर सैयद की खिरदमंदी का नतीजा है। साइंटिफिक सोसाइटी, द अलीगढ़ ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन और खुशगारे तरक्की मुसलमान जैसी तंजीमों का वजूद में आना इस बात की गवाही देता है कि सर सैयद तब्दीली और तरक्की की अलामत है। मौजूद सामईन, आज जब सेकुलरिज्म पर बहस छिड़ी हुई है, जब हमें यह बताने की कोशिश की जा रही है कि अक्सरियत की ख्वाहिशात के ताबे होकर अपनी मजहबी मंतकी और नाकिज़े बहामी का गला घोट देना ही सेकुलरिज्म है, तो मैं ये समझता हूं
कि सर सैयद की ये बातें हमारे लिए मशाले राह हैं, चाहे वो हिंदू इस्लामिक एजुकेशन एसोसिएशन की तरफ सर सैयद का इस बाती नजरिया हो, या फिर मुल्क की खोवत के खातिर राजा शिव प्रसाद सिंह के साथ द यूनाइटेड पेट्रियोटिक एसोसिएशन का वजूद में आना हो, ये तमाम बातें इस बात की गवाही देती हैं कि सेकुलरिज्म की जो तौजी ऐवानी अक्सरियत की चौखट पर रखी है वो एक आबनूस तिलिस्म है और इसके सिवा कुछ भी नहीं। मौजूद सामईन, आज जिस तरह से नाम निहाद सेकुलर लीडरान ने मुसलमानों को उनकी सियासी पस्ती पर छोड़ रखा है, तो मुझे उन तमाम को यह बताने में जरा भी खौफ नहीं कि उस बतले जलील ने मिसले चिराग इस कौम को किन हालातों में रोशनी बख्शी। मुझे कहने दीजिए कि किस तरह से मद्रास के जलसे में बदरुद्दीन तैयब जी के वाइसराय काउंसिल के इंतखाब के नजरिए पर सर सैयद ने उनकी पुरसों को मुखालफत की थी। और मुसलमानों की पहली मुस्लिम डिफेंस एसोसिएशन जैसी तंजीमों को उनके मुखालिफ लाकर खड़ा कर दिया कि जिनके सीनों में सलीबी जंगों के जख्म हमेशा ताजा रहते थे। सदरेजी वकार, मैं आजाद हिंदुस्तान में पैदा होने वाला नौजवान हूं और खजफ़े बूद जब टूटकर रंगनाथ मिश्रा और सच्चर कमिटी जैसी रिपोर्टों के सांचों में सीमाब नुमा होकर ढलने लगती है, तब मुझ जैसे मुकर्रर को यह कहना होता है कि आज भी हिंदुस्तान के मुसलमानों की हालत सन 1857 के बाद हो गई मुसलमानों की हालत से बेहतर नहीं है। ये निगाहें मुंतजर हैं किसी तुलुए आफ्ताब के लिए किसी सर सैयद की शक्ल इन पथरीली जमीनों के पैवन में नमूदार कर देगी। अपनी बातों को यहीं पर खत्म करते हुए, किसी हम नफस न किसी हम नशीन से निकलेगा, हमारे पाओ का काटा हम ही से निकलेगा, वतन की रेत मुझे एड़ियां रगड़ने दे, मुझे यकीन है पानी यहीं से निकलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आसिफ साहूद साहब। अब मैं आखिर में जनाब अली रिजवी साहब से दरख्वास्त करता हूं कि कुछ अल्फाज बयान करें जब तक हम लोग रिजल्ट भी कंपाइल कर लेते हैं। और अली भाई जी, आपसे दरख्वास्त है कि आज के हमारे सारे कंटेस्टेंट खत्म हो चुके हैं, 5 ये वो लोग थे जिनको चुना गया था जूरी की तरफ से, और आप लोगों के रिजल्ट्स मेरे पास आ रहे हैं व्हाट्सएप पे, मैं कंपाइल कर रहा हूं, और जब तक अपने आप अली भाई कुछ बयान करें। बहुत बहुत शुक्रिया पुष्कर, थैंक यू सो मच। Dear Exemplary Vice Chancellor Professor Tariq Mansoor Sahab, Janab Professor Sufyan Beg Sahab, Sufyan Bhai Hamare, Principal of Engineering College and the Head of the AMU Alumni Affairs Committee, doing a tremendous good job there. Hamare Sabiq Vice Chancellor Sahab, is waqt hai nahi lekin salam pesh kar do unki bhi, unke liye bhi, Lieutenant General Shah Sahab, jo hamare bahut hi acche VC rahe Aligarh ke, bada kaam kiya aapne, hamare अपने प्रोफेसर फैजान मुस्तफ़ा साहब जो आजकल वीसी हैं नलसारी यूनिवर्सिटी के, फैजान भाई मुमकिन शायद हैं यहाँ पर आज इस वक्त, तारिक चौहान साहब और हमारे जो पार्टिसिपेंट्स थे, यू हैव डन एन अमेजिंगली वेल गुड जॉब, बड़ा अच्छा काम किया आप लोगों ने इस वक्त ये। सो टू ऑल ऑफ यू हु आर जॉइंड इन फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, अस्सलाम वालेकुम। Before I start, let me thank Pushkin Agha ki unhone through the platform of Vertex Events Dubai ke tariye jo ek ye muhim chalayi thi ki duniya bhar ke har goshe mein jo Aligarhians hain wo apne aakar ke aur khas taur se is waqt Aligarh ki jo tareekh hai aur history hai aur sabse jo founder uske hain unke bare mein kuch kahenge. This has been amazingly well done. It was so well done कि दुनिया भर के लोगों से आज सुनने को मिल रहा है मुझको, खासतौर से बहुत लोगों के पास में अमेरिका में फोन आया हमारे पास में कि बड़ा अच्छा इवेंट चला लोगों का। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस तरह के प्रोग्राम्स और भी ऑर्गेनाइज हुए हैं, लेकिन ये एक यूनिक प्रोग्राम है क्योंकि इसमें आपने लोगों को दावत दी कि फिक्र करें लोग, उसमें अपनी रिसर्च करें और अपने ख्याल पेश करें। And all this is done because of the 100 years of AMU, jo hamare aaj fabulous years of AMU.
Sir Syed Ahmad Khan, our founder, was a visionary, an educationist, a reformer, a linguist, a legal expert, a political expert, an author. Unke baare mein jo bhi kuch kaha jaye, wo aap sab jante hain, bilkul kam hai. He has played a very crucial role in the lives of millions of people across the world, not only India. His core beliefs of unity and diversity was far ahead of his times. Aur aaj ke colleagues, EMU ka naam roshan kar rahe hain. EMU has ranked in the top universities in the country, the top five and sometimes in top 10 in the country in India. And for this, the credit goes to our EMU teachers, our faculty, our administration at EMU, the students, alumni, and our global well-wishers. What better tribute can we pay to the memory of our dear founder, Sir Syed Ahmad Khan Sahab, than to make sure that our university stays at the top in all areas, in all departments, in all rankings across India and across the world. Abhi aap logon ne jo hamare finalists the unke baare mein suna. And while listening to these finalists on the Sir Syed Memorial Lecture that had taken the social media by storm, I am truly overwhelmed by the unique jazba of all these participants. They all have done excellent research and readings and tried to their best to bring out the best that they could via their presentation, by using technology, by a voice, by video clip insertions, jo pehle dekhe the, hum logon ne aaj to nahi hue is waqt hue. Bahrhal, I was moved by their commitment and their passion with which they try to convey their thoughts today. I myself learned so much from these scholars. Of course, much of a person's life becomes repetitive because wahi baat kahi jaati hai, kab paida hue the, kya unhone kaha tha. Lekin many of these scholars today, they tried to bring in new aspects of the life and thinking of Sir Syed Ahmad Khan Sahab. And that is really amazing. And it is worth appreciating for all these scholars. I join other members of the community today to thank all these scholars. Aur khas aur iske prashnaga again, aapko, aur Vertex Events Dubai ko, and all your volunteers and all the supporters, they deserve much appreciation from all of us for trying to showcase the best that EMU has to offer, the best our students have to offer, the best our scholars and teachers have to offer. Kyunki jab tak duniya mein hum apne aap ko showcase nahi karenge, we will be still unknown, unglorified, unsung heroes of EMU. Aur aaj jo presentation logon ke hue, they were such wonderfully done. Or let us all revel in the glory of our dear founder, Sir Syed Ahmad Khan Sahab, today through these presentations. Aur bahut logon ne bachchon ne kaha bhi aaj ki jo abr yahan se uthega wo sare jahan par barsega, aisa nahi hai. Jo abr barsega wo nahi, wo baras raha hai. Around the world, you can go to any country of the world and you will find totally committed and dedicated Aligarians to help you and support you in your future endeavors. So with these words, Pushkin, I want to thank you again for this amazing work you have done and keep on doing year after year. Aur ye inshallah wo arigarh ke bachchon ko khas taur se duniya ke ek alag paimane par alag satah par laake khada karte hain, showcase karte hain ki we are second to none in the whole wide world. Long live Aligarh and long live Sir Syed and long live the memory of our dear founder Sir Syed Ahmad Khan. Thank you so much. Assalamu alaikum. सलाम अली भाई, बहुत खूबसूरत तकरीर, बहुत ही अच्छे अल्फाज. और मैं बताना चाहूँगा, इस कॉन्टेस्ट में कुछ ऐसे लोगों ने भी हिस्सा लिया था, उनके हिस्सा लेने से मेरा बहुत हौसला बढ़ा. जैसे कि हमारे पीआरओ साहब, फॉर्मर पीआरओ राहत अब्रार साहब ने भी हिस्सा लिया था. और बड़ी खुशी की बात है कि मतलब उन्होंने हिस्सा लिया, उन्होंने सोचा कि मुझे भी कुछ सर सैयद के बारे में पेश करना चाहिए. आखिर में हमारे एक बहुत ही अजीज, आज वो नहीं है इस वक्त, जनाब तारिक चौहान साहब, जो कि हमेशा अलीगढ़ के लिए साथ रहते हैं, शाना बशाना रहते हैं, हमेशा हमें लोगों को सपोर्ट करते हैं. उनका एक छोटा सा वीडियो मैसेज है, वो इस वक्त प्लेन में ट्रेवल कर रहे हैं, हालांकि हम लोगों का वीडियो ये लाइव कॉन्टेस्ट देख रहे हैं. तो
तो मैं वो प्ले करना चाहूंगा, 3-4 मिनट के छोटे से स्पीच है, आप लोग इजाजत। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। अलीगढ़ एज एन इंस्टीट्यूशन हैज मेंट अ लॉट फॉर एवरीवन, एंड इट्स नॉट ओनली फॉर अलीगढ़ियंस बट इट्स आल्सो फॉर द मुस्लिम कम्युनिटी एट लार्ज। आई डोंट थिंक अलीगढ़ हैज एवर फेल्ड इन डिलीवरिंग for the purpose for which Sir Syed Ahmed Khan has established this institution. It's an institution that has stood for resilience, stood for tolerance, stood for education, and an education in true sense, a holistic education. If you talk about Aligarh without Sir Syed, it is incomplete. Being a student of Aligarh, one of the biggest beneficiaries of Aligarh institution, what more I should talk about Sir Syed Ahmed Khan. Sir Syed Ahmed Khan was a man with vision, was a man against all the odds, fought to build one of the most impactful institutions. Aligarh is at par with the global institutions. Being a student of Aligarh and then an alumni of Harvard Business School, as well of Stanford and few other schools where I had short stint, I must say, I'm proud of being an Aligarhian. Now, going to Sir Syed and talking about his principles with the vigor, with the quest for the most impactful education that Muslims needed at that moment. Over the last 175 years of Aligarh history, I must say, not only Aligarh history, I'm talking about the moment, the history of Aligarh moment, between the time Sir Syed started his quest, by the time he was able to establish the institution, and over the years. Aligarh has managed to be above all whirlpools, be it of communal rights in 1947, the partition, and thereafter. Aligarh was under tremendous pressure from so many forces. However, the guiding light of Sir Syed Ahmed Khan and the way Sir Syed has established the key principles of tolerance, quality education, based on one of the finest values, family. As of today, we talk about transformation, we talk about resilience, we talk about digital transformation. If we look into the initial quest with which Sir Syed established Aligarh, and thereafter, over the years when he was able to establish the university, we have seen every aspect of Sir Syed teachings and his guiding principles led to making us a much more resilient institution. As of today, unfortunately, I'm traveling whilst I'm also listening to the various people, those who have participated in today's competition. I compliment them. I must say, a lot of good substance has come from this. I compliment Pushkin and Vortex Events for organizing this, this particular essay competition. Being earlier in Aligarh, I used to do this. And now, seeing, going back to 30 years, I see once again a lot of enthusiasm, a lot of interest by various participants, quality inputs. And I compliment everyone.
thanking you for giving me this opportunity to talk. My apologies once again for not being there in person, but thanking you. Assalamu alaikum. एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. और अब रिजल्ट्स आ चुके हैं हमारे पास. इससे पहले कि मैं रिजल्ट डिक्लेयर करूं, मैं फैजान साहब और सुफियान भाई से दरख्वास्त करना चाहूँगा, अगर आप लोगों को कुछ आखिर में कहना है आज के इस कंपटीशन के बारे में, इन बच्चों के बारे में, तो आप ऑलवेज वेलकम, मोस्ट वेलकम सर, के इनकी तकारीर के बारे में किस तरह का कंटेंट था, क्या था, या अगर कुछ इम्प्रूवमेंट हो सकता है तो किस उसमें होना चाहिए फील्ड में. आप दोनों से मैं पुष्किन भाई बहुत अच्छा सब लोग बोले जाहिर है, लेकिन ये कि मुझे बड़ा डिसअपॉइंटमेंट हुआ है इसलिए क्योंकि ऐसा लगा कि मस्जिद के मेंबर से तकरीरें हो रही हैं. हमें ये डिस्कशन करना चाहिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स होना है, जो इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स का स्टाइल है, उस स्टाइल से होना है. सारी स्पीचेस ऐसी लग रही थी कि एक साहब जम्मे गफीर है और एक मेंबर से बहुत बड़े कोई इमाम साहब जो हैं वो तकरीर फरमा रहे हैं. ये तरीका ठीक नहीं है. उर्दू सबकी बहुत अच्छी थी, जितने फैक्ट्स ज्यादातर लोगों ने बोले वो सब आम तौर से अवेलेबल हैं. मुझे बिल्कुल नहीं लगा कि किसी भी कंटेस्टेंट ने रिसर्च की. अगर मैं फेयर जजमेंट करूं तो मैं एक को भी इनाम नहीं दूंगा, लेकिन ये कहते हैं ये मुकाबला है और आपस में से किसी को दिया जाना है. लेकिन पर्सनली स्पीकिंग मुझे अफसोस हुआ है जो स्टैंडर्ड और मेयार रहा है कंटेंट वाइज, लैंग्वेज वाइज बहुत अच्छा था, स्टाइल वाइज वो स्पीच और डिबेट का स्टाइल नहीं था, वो वाज और मजलिस और मजहबी जिस तरीके से तकरीरें होती हैं उनका है. सर सैयद जो चीज चाहते थे उससे हटी हुई चीज नजर आई. मतलब अच्छा. सर सैयद तो ये चाहेंगे ना कि एक क्रिटिकल अप्रेजल हो. ये बात कही जाती कि साहब सर सैयद ने ये गोल सेट किए थे, इसमें ये चीजें हमने हासिल की, इन इन चीजों पे हम रह गए. एक आध लोगों ने कम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में जो पुअर रिप्रेजेंटेशन है मुसलमानों का वो जिक्र किया, किसी ने सेकुलरिज्म की कुछ प्रॉब्लम को जिक्र किया, लेकिन ये कि बेसिकली मुझे ये नहीं लगा कि इन लोगों ने कोई रीडिंग की है सर सैयद पे. आई एम वेरी सॉरी बट आई एम पर्सनली एब्सोल्युटली डिसअपॉइंटेड कि अगर ये लोग शॉर्ट लिस्टिंग के बाद आए हैं और फिर ये कंटेंट है तो इसका मतलब ये कि फिर इंटेलेक्चुअली अभी लोग सर सैयद को नहीं पढ़ रहे हैं. और पढ़ना है अभी. सुफियान भाई आप कुछ कहना चाहेंगे? फैजान भाई ने तो लास्ट नेल इन द कॉफिन इन्होंने स्ट्राइक कर दिया. बहरहाल बच्चों का थोड़ा सा हौसला अफजाई होनी चाहिए. द मैसेज ऑफ फैजान भाई शुड बी टेकन इन अ पॉजिटिव टोन. और ज्यादा पढ़ना चाहिए, डेफिनेटली पढ़ना चाहिए. सर सैयद के हयात की उन गोशों को पढ़ना चाहिए जो मंजर आम पर नहीं आ पाते हैं. और जो सर सैयद ने एक इंक्विजिटिवनेस पैदा की थी हमारे अंदर, उस इंक्विजिटिवनेस को हमें आगे बढ़ाना चाहिए. मतलब वी शुडंट जस्ट यू नो एक्सेप्ट द फैक्ट्स दैट आर अवेलेबल इन द बुक्स. वी शुड आस्क आवरसेल्व्स क्वेश्चंस, व्हाई सर सैयद डिड दिस and what can I do in order to further the cause that Sir Sayyid had propagated and the message that Sir Sayyid has brought and his mission. Usko aage badhana chahiye. Behran, let us take it as a good beginning. May not be the best beginning, but let us take it as a good beginning and let us try to, you know, urge our young boys and girls to read Sir Sayyid the way it should be read and he should be viewed. और पुष्किन भाई आपसे भी थोड़ी शिकायत है, टॉपिक देना चाहिए स्पेसिफिक. बिल्कुल ओपन एंडेड आपने वो दे दी कि सब सरसैयद पे बोलना है. ये कोई चीज नहीं है कि स्पेसिफिक टॉपिक देना चाहिए ताकि लोग उस पर रिसर्च करके आए. तो अभी शुरुआत है, एक्सपेरिमेंट था जी, जो अभी शुरुआत है का वो भी गलत है. एक साल चलेगा ये तो इंशाल्लाह, और सेंचुरी ईयर में और नए नए टॉपिक्स देंगे. अली भाई कुछ कहना चाहेंगे? ये बात तो हक ये कि मुझे इफ आई गो बैक 30-35 इयर्स एट एएमयू, जब हम इनकी उम्र में थे, तो मेरे अब मैं सोचता हूँ कि अगर आप मेरे टीचर होते तो मुझे नंबर बिल्कुल ना मिलते. आई डिड नॉट हैव दैट
जो इनके पास में जो आज था पेश किया, आई मीन एट दैट एज प्रोबेबली आई माई सेल्फ वॉज लैकिंग इन दैट बैकग्राउंड ऑन आर फाउंडर सईद अहमद खान साहब. सो बट यू आर राइट, जो आपने कहा ना पल्पिट से इस तरह का पेश कर रहे हैं, बिल्कुल सही कहा आपने फैजान भाई. आई मीन वी हैव टू लुक अक्रॉस अराउंड द वर्ल्ड एज अ यू नो एज अ ग्लोबल सिटीजन, जैसे सईद ने कहा था चाहते थे हम लोग करने के लिए. तो आई टोटली एग्री विद योर कमेंट्स एंड ऑब्जर्वेशन ऑन दैट एस्पेक्ट ऑफ इट. इट वॉज रियली वेरी गुड जो आपने कहा. और पुष्किन बात उनकी सही है वैसे कि वो एक टॉपिक तो आप दे देते हैं उनको कुछ करने के लिए बच्चों को. ये बात मैंने बहुत ब्रीफली फैजान भाई मैंने बहुत ब्रीफली ये बात टच की थी कि सर सैयद ने तफसीर लिखी है वो नॉन बिलीवर्स के लिए लिखी है एंड वी शुड व्यू इट इन दैट वे. सो आवर मैसेज शुड रीच आउट टू ऑल द पीपल एंड दैट इज वेयर वी हैव टू बी इन अ वेरी न्यूट्रल वे एंड वी हैव टू प्रोजेक्ट आवरसेल्व्स एज इफ we are going to address the whole world rather than a specific community or a specific nation. That I agree. Correct. Pushkin bhai, meri aapse ek request hai. Ji sir. Aap ya to Aligarh jaye ya Aligarh se mangaye. Jo AMU student union Morrison ne banayi thi, usme debate hoti thi. Aur wo debates ki rudad maujood hai, record hai. Maine khud padha hai wo record. कि वो डिबेट के टॉपिक सिर्फ देख लें, उनमें से आप कोई भी टॉपिक ले लें आज भी रेलिवेंट है. और उनपे फिर वोट होता था हाउस में कि साहब मोशन एडॉप्ट हुआ या मोशन रिजेक्ट हुआ. अनफॉर्चुनेटली जो आज सिचुएशन है कि जितने भी कंटेस्टेंट्स हैं ऐसा लग रहा है कि यूनियन के इलेक्शन के लिए लड़ने वाले हैं. यूनियन के इलेक्शन में भी इसी तरीके की तकरीरें होने लगी. बिल्कुल जो डिबेटिंग का मतलब है इंटेलेक्चुअल इंटरेक्शन वो नहीं लगा. ये लगा कि साहब कोई एक कसीदा गोई का कंपटीशन है, उसमें एक से एक आशार और उसमें भी अब्र उठा और फला और डिमा. ये मतलब इट वाज एक्सट्रीमली पुअर इन कंटेंट. इट वाज गुड इन लैंग्वेज, अच्छी थी सबकी उर्दू अच्छी थी. मेरा ख्याल में आप नतीजे का ऐलान कर दें कि ऐसा ना हो कि आप ख्याल बदल दें कि किसी को नहीं दे रहे अवार्ड. जी सुफियान भाई. सो नंबर थ्री पे हैं मोहतरमा आफिया रिजवी. आफिया मुबारक को बहुत बहुत. कहाँ हैं आप? आप नंबर थ्री पे हैं, थर्ड आई हैं आफिया, बहुत बहुत मुबारक हो आपको. एंड नंबर टू पे हैं अम्मार खान. सेकंड अम्मार खान आए हैं. अम्मार खान आप सेकंड आए, बहुत बहुत मुबारक हो. और बड़ा मुश्किल मरहला है, नंबर फर्स्ट जो आए हैं टॉप जिन्होंने किया है वो हैं जनाब आसिफ सऊद, जो कि नहीं है इस वक्त, वो डिसकनेक्ट हो गए हैं. आसिफ सऊद फर्स्ट आए हैं. बहरहाल बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को आज के इस प्रोग्राम में. और बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का, प्रोफेसर फैजान साहब, प्रोफेसर सुफियान बेग साहब, अली रिजवी साहब, वाइस चांसलर तारिक मंसूर साहब, जनाब जमीरुद्दीन शाह साहब, तारिक चौहान साहब, आप और सारे कंटेस्टेंट्स एंड व्यूअर्स बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह एक बार फिर से हम लोग एक महीने के बाद एक नए सब्जेक्ट के साथ आएंगे और इंशाल्लाह नई तैयारी से आएंगे. बहुत बहुत शुक्रिया आज के इस प्रोग्राम के लिए. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू. जी वालेकुम.